नमस्कार, मैं डॉक्टर नारायण पांडे, एलर्जी अस्थमा सेंटर कोलकाता की ओर से। अ, सूखी खांसी हो या सर्दी जनित खांसी हो, प्रोडक्टिव कफ या नॉन प्रोडक्टिव कफ, तो दोनों तरह के प्रॉब्लम्स लोगों को होती है। इसके विषय में अब आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं। आप लोग जो लोग नए दर्शक हैं, अ, उनसे अनुरोध करता हूँ लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर करने के लिए। पुराने दर्शक जो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर कर रहे हैं, उनको मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। हम लोग कोलकाता में सियालदह स्टेशन के पास मौलाली मज़ार से बाएं से जो रास्ता निकलता है, उसमें प्रवेश करके एक मकान छोड़ के दूसरे मकान में हम लोग अवस्थित हैं। हम लोगों के यहाँ की परिसेवा प्राप्त करने के लिए पहले अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है, जिसके लिए 500 रुपये अग्रिम नॉन रिफंडेबल राशि ऑनलाइन जमा करनी पड़ती है, जिसके लिए आप संपर्क कर सकते हैं और अधिक जानकारी ले सकते हैं। नीचे दिए गए नंबर 7278034776। अभी तक अगर चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अनुरोध है, कृपया करके चैनल सब्सक्राइब कर लें और ऑल बटन प्रेस कर लें। सभी वीडियो आपको पहले मिलेंगे। बहुत लोगों को इस तरह की सूखी खांसी होती है, एकदम बिल्कुल ड्राई खांसी, कोई कफ नहीं, कुछ नहीं, लेकिन गले में कांटे जैसा लगता है या छाती में दबाव लगता है और बहुत खांसी होता है। और कुछ लोगों को इस तरह खांसी के साथ साथ बहुत नज़ला, सर्दी, खांसी, ये सारा चीज़ एक साथ आता है। ये बराबर चलते ही रहता है, कुछ रुकने का नाम नहीं है। इस तरह का परिस्थिति में ज़्यादातर जब ट्रीटमेंट लेंगे, आप देखेंगे डॉक्टर्स जो देते हैं वो एंटी एलर्जिक दवाओं का ज़्यादा प्रयोग करते हैं। कुछ ना कुछ एंटी एलर्जिक दवाओं का सपोर्ट रहता ही रहता है, क्योंकि ब्रॉडली एलर्जीज हो रहा है, इसलिए एलर्जी के विरोध करने के लिए अंधेरे में एंटी एलर्जिक्स दिया जाता है। तो उससे जब तक एंटी एलर्जिक्स लेते हैं तब तक बेटर रहते हैं। इससे निजात कैसे पाया जाए, क्योंकि एक कोर्स ऑफ एंटी एलर्जिक एंटीबायोटिक बंद होता है, तब तक फिर से शुरू हो जाता है। इसके लिए हम लोगों को पहचान करना होगा कि एलर्जी हो कहाँ है, उसका उपसर्ग कहाँ है, कहाँ से उसका उत्पत्ति हो रहा है। वो उत्पत्ति के लिए हम लोगों को मॉडिफाइड स्किन प्रिक एलर्जी परीक्षण करना पड़ेगा। ये चमड़ी में होता है। चमड़े में एलर्जी टेस्ट करके पहचान करना किन किन चीज़ों से कितना परिमाण में एलर्जी हो रहा है, और जिन चीज़ों से एलर्जी हो रहा है उसके खिलाफ शरीर में स्पेसिफिक रोग प्रतिरोध क्षमता तैयार करने के लिए वैक्सीन देना पड़ेगा। ये सबलिंगुअल इम्यूनोथेरेपी वैक्सीन इसको बोलते हैं। ये हम लोगों के यहाँ मॉडिफाइड स्किन प्रिक एलर्जी टेस्ट करने के लिए 2500 रुपये चार्जेज हैं, जिसमें 144 तरह के डिफरेंट एलर्जेंस का परीक्षण होता है। 1000 रुपये कंसल्टेशन फ़ी है, और परामर्श शुल्क 1000 है, और 8000 रुपये का वैक्सीन बन के आता है, जो 1 साल का कोर्स रहता है। ये वैक्सीन इंजेक्टेबल नहीं है, मुंह में खाने वाला ड्रॉप्स आता है। इस तरह से हम लोग इस खांसी से निजात पा सकते हैं। अपॉइंटमेंट लेके आना पड़ता है। अपॉइंटमेंट लेने के लिए अग्रिम 500 रुपये की राशि जमा करनी पड़ती है, जो नॉन रिफंडेबल होती है। और अधिक जानकारी के लिए नीचे दिए गए नंबर 7278034776 में कॉल करके आप अपॉइंटमेंट और जानकारी ले सकते हैं। हम लोग कोलकाता में सियालदह स्टेशन के पास मौलाली मज़ार और इंटरली सिनेमा हॉल के बीच वाले मकान में अवस्थित हैं। आज के लिए इतना ही। आप लोग स्वस्थ रहें, खुशहाल रहें। मैं डॉक्टर नारायण पांडे, एलर्जी अस्थमा सेंटर, कोलकाता।